हेलो एवरीवन, आज मैं आपको बताने वाली हूँ 4 खांसी की सिरप। ये जो सिरप है आप लेंगे तो आपकी जो खांसी है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक एक करके चारों सिरप दिखा देती हूँ। आपकी कौन कौन सी खांसी को ठीक करने में ये जो सिरप है वो हेल्प करेगा, फिर उसकी बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको दिखाती हूँ जर्मन का सिरप। ये देखिए R8 कफ सिरप है, आपकी खांसी को पूरी तरह से ठीक करने में हेल्प करेगा। एक जर्मन है, मतलब बाहर की कंपनी होती है जिसे हम जर्मन बोलते हैं। ये जो सिरप है बाहर से बनकर आता है और हमारे इंडिया में बिकता है। ये डॉक्टर रैकवे का है। आप इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं या फिर फार्मेसी से ले सकते हैं। आपको जो खांसी आती है तो उस खांसी में क्या क्या सिम्टम्स नजर आते हैं और वो जो सिम्टम्स हैं इस सिरप से मैच करते हैं कि नहीं करते हैं। अगर मैच करते हैं तो आप ये सिरप जरूर लीजिएगा। पेशेंट है, पेशेंट की सूखी खांसी को ठीक करने में हेल्प करेगा। काफी लॉन्ग टाइम हो गया पेशेंट को कफ आ रहा है तो उसके लिए भी जो सिरप है वो हेल्प करेगा। तो आप R8 को, चाहे वो ड्राई खांसी हो या फिर कफ के साथ खांसी आ रही हो, दोनों खांसी में ये जो सिरप है वो हेल्प करेगा। तो आप इसे इजिली ले सकते हैं। और साथ में सर्दी जुकाम बुखार आता है, उसके कारण बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, वैसी खांसी आपको आ रही है तो वैसी खांसी में भी आप R8 ले सकते हैं। जैसे बरसात में क्या होता है कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि गले में इन्फेक्शन हो जाता है और इससे पेशेंट को बहुत ज्यादा दर्द होता है। गले में कुछ भी खाता है निकलता है तो उसमें पेशेंट को तकलीफ होती है। दर्द को भी ठीक करने में ये जो सिरप है वो हेल्प करेगा। तो आपकी सभी प्रकार की खांसी को ठीक करने में जो सिरप है वो हेल्प करेगा। तो आप इसे ले सकते हैं। R8 का प्राइस क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। 455 रुपए, मतलब थोड़ा सा कॉस्टली है। रैकवे का है, बाहर की कंपनी है, इसलिए थोड़ा सा ये महंगा है। तो आप इसे ले सकते हैं। बताती हूँ नेक्स्ट सिरप के बारे में, तो देख लीजिए पहले, फिर नाम बताऊंगी आपको। जॉन कॉफ कि कौन कौन सी खांसी की समस्या को ठीक करने में हेल्प करे। पेशेंट को सर्दी जुकाम है, बुखार है, जिसके कारण क्या हो रहा है कि पेशेंट को अभी अभी खांसी आना स्टार्ट हुई है। पेशेंट को एक्यूट कंडीशन में खांसी आ रही है, बहुत ही ज्यादा कफ आ रहा है, सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है। तो इस कंडीशन में आप जॉन कॉफ सिरप ले सकते हैं। इसमें बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि जो पेशेंट है उसको सांस लेने में बहुत ज्यादा दिक्कत होती है, एलर्जी है पेशेंट को। तो ऐसे पेशेंट इस सिरप को ले सकते हैं। उनके कफ को पूरी तरह से सुखाने में हेल्प करेगा। उनको सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आपका कफ है उस कफ को ड्राई करेगा, जिससे क्या होगा कि पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत नहीं होगी। पेशेंट होते हैं जो बहुत ज्यादा सिगरेट पीते हैं या बहुत ज्यादा बीड़ी पीते हैं, तो ऐसे पेशेंट को क्या होता है कि बहुत ही ज्यादा एलर्जी हो जाती है और उनका जो लंग्स में इन्फेक्शन बढ़ता जाता है। इन्फेक्शन को पूरी तरह से सुखाने में हेल्प करेगा, जिससे क्या होगा कि जो पेशेंट है, पेशेंट को जो खांसी आ रही थी वो नहीं आएगी। लेकिन कोई भी आप सिरप लेते हैं तो थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि ये नेचुरल सिरप है। आप इसको कंटिन्यू लेंगे तो आपकी जो खांसी है पूरी तरह से चली जाएगी और जड़ से पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। एक्यूट कंडीशन के लिए, मतलब तुरंत में आपको बहुत ज्यादा खांसी आ रही है, अब नई नई आपकी बीमारी है, उस कंडीशन में आप ये सिरप लेंगे तो आपकी जो खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। जॉन कॉफ है, इसका जो प्राइस है वो क्या है वो मैं आपको बता देती हूँ। तो इसका जो प्राइस है 110 रुपए है। तो आप इसे इजीली ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट सिरप के ऊपर। सिरप का नाम है कॉफसिन। इसका जो प्राइस है पहले वो मैं आपको बता देती हूँ कि इसका कितना प्राइस है। इसका जो प्राइस है 125 रुपीज है। कॉफसिन जो सिरप है, आपको खांसी आ रही है तो कौन सी सिम्टम्स को कवर करने में हेल्प करेगा कि एक्यूट खांसी को और क्रॉनिक खांसी को पूरी तरह से ठीक करने में हेल्प करेगा। अनेक समस्या है, जैसे जिनको दमा की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, ऐसे पेशेंट भी इस सिरप को ले सकते हैं। जिनको कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण खांसी आ रही है तो ऐसे पेशेंट भी इस सिरप को ले सकते हैं। साथ में जिनको टीबी हो गई है तो टीबी वाले पेशेंट को भी बहुत ज्यादा खांसी आती है, ट्यूबरक्लोसिस पेशेंट को, तो ऐसे पेशेंट भी इस सिरप को ले सकते हैं। ये मैंने आपको बता दी, क्योंकि जब पेशेंट खांसता है तो बहुत ही ज्यादा कफ निकलता है। कई बार ऐसा होता है कि जब पेशेंट को ड्राई खांसी आती है तो पेशेंट का जो कफ है वो नहीं निकलता है। पेशेंट सोचता है कि उसका जो कफ है बाहर निकल जाए, लेकिन जो कफ है उसका बाहर नहीं निकलता। पेशेंट बहुत ज्यादा ताकत लगाता है। पेशेंट जो है, पेशेंट को हमेशा ऐसा फील होता है कि उसके जो गले में कुछ फंसा हुआ है, इस टाइप का वो फील करता है। तो पेशेंट के ड्राई कफ को भी ठीक करने में हेल्प करेगा। साथ में पेशेंट की जो गीली खांसी है, कफ के साथ खांसी आ रही है, उसको भी ठीक करने में हेल्प करेगा। तो ये आपकी खांसी की समस्या को ठीक करने में हेल्प करेगा। सबसे पहले आप सिरप देखिए। इस सिरप का नाम है कॉफीज।
इसका जो प्राइस है 150 रुपीज है। जो सिरप है, आपको खांसी आ रही है तो आपके खांसी में कौन कौन से सिम्टम्स इस सिरप में मैच करते हैं, अब हम उसकी बात करते हैं। फिर जो सिरप है आपकी सभी प्रकार की खांसी में हेल्प करेगा, चाहे वो क्रॉनिक हो चाहे वो एक्यूट हो। अगर आपकी खांसी में बहुत ज्यादा कफ आ रहा है, कफ के साथ जो कफ आ रहा है उसमें बहुत ही ज्यादा ब्लड आ रहा है, ब्लड के साथ पेशेंट को कई बार क्या होता है कि कफ का जो कलर है वो उसमें चेंजेस नजर आते हैं। कफ जो है पेशेंट को आता है तो उसमें बहुत ज्यादा स्मेल आती है, तो उस स्मेल को भी ठीक करने में हेल्प करेगा, साथ में आपकी खांसी को पूरी तरह ठीक करने में हेल्प करेगा। चाहे आपको किसी भी कारण से खांसी आ रही हो, चाहे वो आपको सर्दी के कारण आ रही हो या बुखार के कारण आ रही हो या कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन, किसी भी कारण आपको खांसी आ रही है या कोई आपको डिसीज हो गई हो। डिसीज आपको कोई भी डिसीज हो सकती है, जैसे आपको ट्यूबरक्लोसिस हो गया हो, टीबी हो गई हो, या फिर आपको ब्रोंकाइटिस अस्थमा हो गया हो, दमा की प्रॉब्लम हो आपको, इस कंडीशन में भी आप इस सिरप को ले सकते हैं। लंग्स में बहुत ज्यादा इन्फेक्शन हो गया है, कंडीशन में भी आप इस सिरप को ले सकते हैं। तो आपकी सभी प्रकार की खांसी को पूरी तरह से ठीक करने में ये जो सिरप है वो हेल्प करे। मैंने आपको 4 सिरप बताई हूँ, तो ये जो सिरप है चारों आपकी खांसी के लिए बहुत अच्छे सिरप हैं, आपको बहुत अच्छा रिलीफ देंगे। ये जो सारे सिरप हैं आपको 2-2 चम्मच मॉर्निंग में लेना है और 2 चम्मच नाइट में लेना है। और ये जो सिरप है अगर एडल्ट पेशेंट लेते हैं तो 2-2 चम्मच लेना है, अगर बच्चे लेते हैं तो वो 1-1 चम्मच लेंगे। चारों कफ सिरप के मैंने पर्टिकुलर वीडियो बनाई हूँ, अगर आप चाहें तो उस वीडियो को भी देख सकते हैं। उसमें मैंने बहुत सारी डिटेल बताई है कि कौन कौन सी समस्या को पूरी तरह से ठीक करने में हेल्प करेगा। तो ये मैंने आपको कफ सिरप के बारे में बता दी। आगे मैं आपको और अच्छे वीडियो बताती रहूंगी, आपको बहुत अच्छे नॉलेज देती रहूंगी, जिससे आपकी जो डिसीज है वो पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। साथ में होम्योपैथी मेडिसिन भी बताती रहूंगी। सिरप मैंने आपको बताई, इनका कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं मिलेगा, ये सारे कफ सिरप नेचुरल है। और एक बात और मैं आपको बता देती हूँ, अगर आप कोई और दूसरी मेडिसिन ले रहे हैं उसका साइड इफेक्ट अगर आपको हो रहा है तो वो अलग बात है, लेकिन ये जो कफ सिरप है इनका कोई साइड इफेक्ट आपको नहीं मिलेगा। तो ये कफ सिरप लेके मुझे रिजल्ट आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक जरूर करिएगा, साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच।